मोटो आज ना मैं इनकी रील बनाऊंगी, तू मत आई आई हो। तू हर साइड में हो जा, साइड में हो जा। अरे यार तू क्यों आ जाती है इधर। मोटो मैंने मना किया ना, पीछे हो जा। आज हरिया हरिया और पीलू दोनों थी। वाह, कितने आराम से बैठे हैं, एंजॉय कर रहे हैं बारिश का मौसम हो रहा है ना। तुझे इतना शौक क्यों है रील बनवाने का, हरदम आगे रहती है।